चीता भाई बिल्ला भाई के पीछे से मार दिया और उसको किडनैप करके गाड़ी पर बिठाकर चल दिया और उसको पेड़ से बांध दिया। बोला कि जितने भी तेरे साथियों हैं बुला उनको। ठीक है, बिल्ला भाई ने फोन लगाया घोड़ा को और कहा ठीक है मैं आता हूँ। घोड़ा भाई गाड़ी पे बैठकर स्टाइल से चल आया और चीता भाई केला डाल दिए रास्ते में और घोड़ा भाई फिसल गए और उसको भी किडनैप कर लिया। फिर बिल्ला भाई ने भालू भाई को फोन लगाया। भालू भाई ने ठीक मैं आता हूँ। भालू भाई हेलीकॉप्टर लेकर आए, बट चीता भाई भी हेलीकॉप्टर लेकर आया और उसे ऊपर से मिसाइल छोड़ दिया और उसको भी किडनैप कर लिया और मांस काटने लगता है, मारकर उनको और भूजने लगता है, मिर्ची मसाला डालकर भूंजकर और बड़े शौक से खाता है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार, ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए। दीपू की कॉमेडी।